अपना चैनल ड्यूटी फॉर यू और मलकातिब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज आप सबके लिए एक ऐसी ऐप लाया हूं जिसमें आपने कुछ इनवाइट करने हैं, एड्स देखने हैं और कुछ वीडियोस शेयर करनी है, जिसमें आप एक अच्छी इनकम उठा सकते हैं। कुछ एड्स देखने हैं, वीडियोस देखनी है और वीडियोस को शेयर करना है। इसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, इसमें कोई स्किल नहीं है। विदाउट इन्वेस्टमेंट एक अच्छी इनकम आप उठा सकते हैं। तो आइए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, जिसमें मैं आपको पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा कि आपने इस पे कैसे काम करना है। अगर आप मेरे YouTube चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की आपको अपडेट मिलती रहे। तो आइए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, जिसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज बताता हूँ। गूगल क्लिक करते हैं। तो अभी हमारा अकाउंट क्रिएट होगा। ये हमारा ऐड चलना स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो ये 40 सेकंड का ऐड है, ये पूरा देखना है। पूरा देखने के बाद आपको कुछ कॉइन्स मिलेंगे जो कि आप कन्वर्ट करके एक अच्छी इनकम उठा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये तो हमने ये ऐड देख लिया, इसको हम ख़त्म करते हैं। दूसरा ऐड देखते हैं। ये आप देख लें, ऊपर हमें 65 डायमंड मिल रहे हैं। उसके बाद हम चलते हैं जी इसके आगे अर्निंग वाले ऑप्शन पे। जी तो हम आ गए अर्निंग वाले ऑप्शन पे। तो सबसे पहले तो हम क्लिक करते हैं क्लेम, मतलब कोई भी इनवाइट फ्रेंड नहीं है। अगर इनवाइट हम करेंगे तो हमें 50 डायमंड इसके मिलेंगे। नेक्स्ट हम करते हैं जी गो के ऊपर क्लिक करते हैं। मतलब जिस ऑप्शन के ऊपर भी आप क्लिक करेंगे उधर आपने लॉगिन करना पड़ेगा। पहले अपना अकाउंट जीमेल कोई भी आपने लगाया हुआ है तो उसके साथ आपने उसे लॉगिन करना पड़ेगा। तो ये लॉगिन हो चुका है। अब ये देख लें, मुझे 50 डायमंड मिल गए हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर गो करते हैं। तो ये हमने वीडियो वॉच कर ली, मतलब ये बोल रहा है कि वाचिंग, इसको हम वॉच करते हैं। ये कह रहा है कि 3 और वीडियो आप ओपन करें, बॉक्स 3 और वीडियो चलेंगी, मतलब उनका भी आपको रिवार्ड मिलेगा। तो वो भी देख लेते हैं। दो वीडियो और हैं, उनके ऊपर भी क्लिक करते हैं। लास्ट वीडियो है। ये भी कंप्लीट हो गई। तो ये देख लें, हमें 4 डायमंड और 0.002 डॉलर मिले हैं, और तो एक्स्ट्रा 5% हमें मिले हैं। अब देख लें, हमारे पास ऊपर हो गया है 69 डायमंड हो गए हैं, और जो डॉलर बने हैं वो बने हैं 0.061। ये जैसे ही आपका $1 पूरा हो जाता है उसी टाइम आप उसको विड्रॉ ले सकते हैं अपनी ईजी पैसा जैज़ कैश किसी भी अकाउंट में, उसे आप ले सकते हैं। उसके बाद हम जाते हैं जी विड्रॉ सेक्शन के अंदर। इधर हम आ गए अपने विड्रॉ सेक्शन के अंदर। डायमंड जो हैं हमारे पास 69 है, और इनकी जो अमाउंट बनती है वो बनती है 0.014, मतलब 14,000 इसकी जो अमाउंट बनती है। उसके बाद कैश के ऊपर चलते हैं। देख लें कि आप $1 मतलब 2500 अगर आपके डायमंड होंगे तो उसका $1 बनता है। अगर 1250 होंगे तो 0.5 बनते हैं। आप उसको किसी टाइम भी विड्रॉ ले सकते हैं। जैसे ही आपका $1 होगा उसी टाइम उसे आप विड्रॉ ले सकते हैं। तो मेरे पास अभी $1 नहीं है, कम है, इस वजह से मैं इसको नहीं ले सकता। मिनिमम आपके पास $1 होना ज़रूरी है। तो डिस्क्रिप्शन में मैं इस एप्लीकेशन का लिंक भी दे देता हूँ, उस लिंक से आप ज्वाइन करें और बहुत अच्छी आप इनकम इससे उठा सकते हैं।